अगर आपको 2000 से कम में RGB गेमिंग कीबोर्ड चाहिए, वो भी वायरलेस और मैकेनिकल कीज़ के साथ, तो आप प्रोटोनिक्स हाइड्रा 10 को ट्राई कर सकते हैं। ये कीबोर्ड मुझे लगभग 1800 रुपये का पड़ा था और ये अच्छी क्वालिटी का है। उठाने में बहुत हाई क्वालिटी फील होता है, अपने हाथ में काफ़ी भारी भी है और इसमें एक एक कीज़ बैकलिट हैं। ये वायरलेस है और इसके साथ वो डोंगल भी मिलता है कनेक्ट करने के लिए। बैटरी भी इसकी बहुत अच्छी चलती है, साथ में जो चार्जिंग केबल मिली है वो काफ़ी लंबी है। इसमें बहुत सारे मोड्स भी हैं RGB के, जो आप अपनी स्क्रीन पे भी देख सकते हैं लाइट डिम करने के बाद। लगभग 20 से 25 मोड्स हैं अलग अलग। मैं सारे तो इस वीडियो में नहीं दिखा सकता एक एक करके, बट हाँ, इंडिविजुअल कीज़ के नीचे एक एक लाइट लगी है जो आप इंडिविजुअली भी जलती है। बहुत अच्छा लगता है, क्वालिटी बहुत अच्छी है कीबोर्ड की और आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। मैंने प्रोटोनिक्स का एक वायरलेस माउस भी ख़रीदा, उसकी अनबॉक्सिंग भी आपके फीड में आ जाएगी। आप बस इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।